हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं फैमिली हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आए हुए हैं कि खर्राटों की प्रॉब्लम्स है, उसका इलाज बताइए। हमारे घर में मम्मी को खर्राटे की प्रॉब्लम है, पापा को खर्राटे की प्रॉब्लम है, दादाजी को खर्राटे की प्रॉब्लम है, चाहे परिवार में किसी को भी खर्राटे की प्रॉब्लम है तो वो एक्चुअली लोग इसे कोई बीमारी नहीं मानते हैं। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि जिनको भी खर्राटा आता है उनके पास ना तो कोई सो सकता, चाहे वो कहीं पर रिश्तेदारी में भी जाते हैं तो उनके पास सोने से लोग कतराते हैं। तो भले ही ये प्रॉब्लम ना हो, लेकिन एक्चुअली आयुर्वेद में इसका 100% इलाज है, एलोपैथ में कुछ नहीं है। आयुर्वेद के माध्यम से आप इसका 100% इलाज कर सकते हैं। तो इसका क्या इलाज है, इसके बारे में समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लेकर के आऊं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ के लिए काफी बेनिफिशियल साबित हो सकता है, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुख, स्वस्थ और खुशहाल बनाने में मदद करेगा। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं अपने मेन टॉपिक पर। तो चूंकि मैंने बताया कि लोग इसे बड़ी बीमारी नहीं मानते हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि यह आपके श्वास नली का फ्री ना होना, नासा छिद्र के झिल्ली का कमजोर होना, इस टाइप से छोटी छोटी एक कारणें होती हैं जिसकी वजह से खर्राटे इंसान को आती हैं। और उसके बाद आयुर्वेद जैसा कि मानता है, वात और कफ अगर डिसबैलेंस है, अगर बढ़ा हुआ है तो ये खर्राटे वाली प्रॉब्लम्स आती है। तो वात पित्त को अगर आप सही कर लेते हैं तो ये खर्राटे की प्रॉब्लम में काफी मदद मिलेगी। तो वात पित्त और कफ तीनों को ही सही करने के लिए आप मात्र एक दवा लीजिए, मात्र त्रिफला आप ले सकते हैं। त्रिफला रात को खाने के बाद जो है 1 घंटे बाद आप जो है या तो दूध के साथ या फिर गर्म पानी के साथ आधे से 1 चम्मच त्रिफला आप ले लीजिए। इससे आपका पूरा डाइजेशन सिस्टम, आपका पेट भी साफ होगा और वात पित्त कफ तीनों ही बैलेंस रहेंगे। तो ये तो प्रॉब्लम हो गई वात और कफ जो है बैलेंस करने की, ये प्रॉब्लम दूर हो गई। उसके बाद बहुत ही सिंपल है, आयुर्वेद के हिसाब से आपको इसके लिए कुछ भी नहीं करने की जरूरत है। मात्र देसी गाय का घी सिर्फ रात में सोने से पहले 2-2 बूंद नाक में डाल करके सो जाया करें। और ये आपको करना है करीब 3 से 4 महीने, यानी कि सही होने के लिए। आप इसको लगातार कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं है, जबरदस्त नींद आएगी। और नाक में डालने के और क्या क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं इस पर मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। लेकिन लगातार कमेंट आ रहे थे, इसलिए मैं इस सेपरेट वीडियो बनाने की कोशिश किया। तो आप सिर्फ और सिर्फ जो है आप त्रिफला का सेवन करें और रात में सोने से पहले आप जो है 2-2 बूंद गाय का घी नाक में डाल करके सोएं। आप देखेंगे कि आप बिल्कुल 100% ये जो है खर्राटा की प्रॉब्लम जो है सही हो गया है। परिवार में जिसको भी है वो सही हो सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो अच्छी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों, इस वीडियो तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।